मैं अभी आपको ऐसी चीज़ दिखाऊंगा ना, आपको शॉर्ट लग जाएगा, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, लाइक कर लेना। अभी शॉर्ट लग जाएगा देख के, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कि आप हमारे आंगन को देख सकते हो, आंगन में कितनी पानी है। ये दोस्तों इसमें आती नहीं पानी, कभी नहीं आती, बट ये बारिश में देखो इतना पानी ला दी। तो इधर देखो, तो सोचो कि भाई जब बाहर कैसी बारिश हो रही होगी, इतनी बड़ी बारिश पूरी तरीके से चारों साइड हमारे आंगन में पानी आ चुका है, हम लोग निकल नहीं सकते, इतनी पानी है हर जगह में, हर लोग के घर में है पानी, इतनी तगड़ी है। और यहाँ पे देखो इतनी पानी जाम हो चुकी है कि मतलब कि ऊंचा है, वो ऊंचा है, ये नीचा भी है, फिर भी इससे पानी जाम है। और पूरी आंगन देखो कैसी हाल हो चुकी है, ठीक है।